दोस्तों, इस खूबसूरत से पौधे का नाम कृष्णवासा है। यह एक खुशबूदार, सजावटी और औषधीय हर्बल प्लांट है। यह पौधा भारत और दक्षिण पूर्वी एशिया का मूल निवासी है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट्स हीलिंग प्रॉपर्टीज होने के कारण इस पौधे का उपयोग भारत और चीन सहित कई देशों में ट्रेडिशनल मेडिसिन्स में किया जाता है। यह एक कीट निवारक पौधा भी है। यह पौधा सुख, शांति और समृद्धि का प्रतीक है।